डल झील कश्मीर का मनमोहक रत्न, भारत के उत्तरी भाग में स्थित जम्मू और कश्मीर राज्य के सुंदर शहर श्रीनगर के दिल में बसी डल झील अपनी प्राकृतिक सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध है। यह जगह अपने प्राकृतिक रूप, रोमांचक इतिहास और आत्मा को शांति प्रदान करने वाले वातावरण के लिए जानी जाती है। डल झील का नाम उसके अनूठे आकार के कारण है, जो एक मोटे कटोरे की तरह दिखता है। यहाँ का पानी चेरिशियस शिकारा नामक डोंगे के ऊपर है, जिन्होंने इसे अपना घर बनाया है। डल झील वर्षा, बर्फबारी और बेहद सुनहरे सूरज के साथ अपने रंग और रूप को बदलता रहता है, जिससे यह एक अद्वितीय दर्शनीयता बन